शारदा से केल तक जाने के लिए आपको किसी भी किस्म की जीप करवाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी गाड़ी ज़्यादा लो प्रोफाइल ना हो, वरना आप हर किस्म की गाड़ी में शारदा से केल तक बआसानी जा सकते हैं। शारदा से केल तक रोड कंडीशन जो है वो डेफिनेटली पैची है, थोड़ा टफ रोड है, लेकिन बीच में बहुत ज़बरदस्त पैचेस भी आए हैं जो कि कारपेटेड रोड के पैचेस हैं। 2 से 3 किलोमीटर का पैच आता है, उसके बाद अगेन पैची रोड शुरू हो जाता है। लेकिन रोड की कंडीशन ओवरऑल ऐसी है कि आप अपनी गाड़ी में बआसानी केल तक पहुंच सकते हैं।